बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौसम की तब्दीली से अमूमन लोग नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बुखार में मुब्तला हो जाते हैं। शायद ही कोई शख्स ये दावा कर सके कि वो इन मौसमी अवारत से महफूज रहता है। बहुत से लोग मामूली नोयत की बीमारियों से निपटने के लिए भी घर में ढेर सारी अद्वियात जमा रखते हैं। ताहम आज हम आपको नज़ला ज़ुकाम और खांसी में बरसहाबत से इस्तेमाल होने वाले देसी नुस्खों के बारे में बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि आपके घर में मौजूद वो कौन सी अशिया हैं जिनको इस्तेमाल करके कम खर्च में आप बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। ये नुस्खे बावर्ची खाने में इस्तेमाल होने वाली आम सी अशिया पर मुश्तमिल हैं जो इलाज के बावजूद जिस्म पर कोई मुज़र असर नहीं डालते। बलगम और दीगर जिस्मानी रतूबात की पैदावार को कंट्रोल करके जिस्म से फासिद मादों के अखराज में मावनत करते हैं, जिसकी वजह से बीमारियों से बचाव करने वाला कुदरती निज़ाम फ़ाल रहता है। मज़ीद आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हौसला अफजाई के साथ साथ आपको भी मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। सबसे पहले हम जिस नुस्खे के बारे में बात करेंगे वो है अदरक की चाय। अगर आपकी नाक मसलसल बह रही है और आँखों से पानी जारी है तो कुचली या कुतरी हुई अदरक को गर्म पानी में जोश देकर इस्तेमाल करें। कुछ अशखास को अदरक का जायका पसंद नहीं होता तो वो सादा चाय में अदरक को शामिल करके नोश कर सकते हैं। ये चाय आपकी सांस की नालियों से बलगम और दीगर लेसदार रतूबात को निकाल बाहर लाएगी। नुस्खा नंबर 2 नोट कर लीजिए, दूध और हल्दी। खांसी से निजात पाने के लिए दूध में चुटकी भर हल्दी शामिल करके उबाल लें और नोश करें। ये दूध बड़े और बच्चे दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। नुस्खा नंबर 3 लीमू, दारचीनी और शहद का शरबत। नज़ला ज़ुकाम से बचाव के लिए लीमू, शहद और दारचीनी को पीस कर शरबत तैयार कर लें। इस मकसद के लिए बर्तन में 2 चम्मच शहद डालकर आधा गिलास पानी मिला दें, फिर उसे खूब गर्म करें यहाँ तक कि वो 1/4 गिलास रह जाए। फिर उसमें चुटकी भर पिसी हुई दारचीनी और लीमू छड़कर लीमू का रस निचोड़ कर इस्तेमाल करें। नुस्खा नंबर 4 गरारे से इलाज। खांसी से छुटकारा पाने के लिए सदियों से ये नुस्खा इस्तेमाल हो रहा है। आप चाहें तो इसमें चुटकी भर हल्दी शामिल कर लें, इससे इसकी अफादियत 2 चंद हो जाएगी। एहतियात। अमूमन देखा गया है कि ठंडा पानी और कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल करने से नज़ला ज़ुकाम और खांसी की शिकायतें सामने आती हैं। हुक्मा का कहना है कि नज़ला ज़ुकाम और खांसी से बचने के लिए पानी नीम गर्म इस्तेमाल करना चाहिए। गर्म पानी से हल्की सकाई भी रहती है जिससे सोजश कम होती है। इस वीडियो में हमने नज़ला ज़ुकाम और खांसी में आजमूदा तिबी नुस्खों के बारे में बात की। नेक्स्ट वीडियो में हम इन बीमारियों के जदीद साइंसी नुक्ता नज़र से वजूहात और इलाज के बारे में बात करेंगे। चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको आपकी सेहत के बारे में मुफीद टिप्स आपकी दहलीज पर मिलती रहें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।